मैं साथ तो चलना जानती हूँ, मगर खुद को साबित करना नहीं। मैं तुम्हारा साथ हर राह दूंगी, चाहे परिस्थितियाँ जैसी भी हों। मुझे तुम साथ पाओगे हमेशा। पर जब बात मेरे अस्तित्व की, मेरी अस्मिता की होगी, तब मैं आइए सुनते हैं कविता। इसका शीर्षक है मैं सीता सी। मैं सीता सी राम संग वनवास जाना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ हर राह उन संग चलना बिना प्रश्न किए। पर जब मेरी अक्षुण्णता पर सवाल उठेगा, तब मैं सीता सी अग्नि परीक्षा नहीं दूंगी। फिर मैं द्रौपदी सा संघर्ष चुनूंगी, और फिर मैं पांडवों संग नहीं बटूंगी। यह अस्तित्व की लड़ाई है, तब मैं अपनी मर्यादा की रक्षा खुद करूंगी। उतरूंगी रणभूमि में झांसी की रानी सी, और लड़ूंगी लड़ाई अपने अस्तित्व की। नहीं दूंगी ये हक किसी को कि कोई सवाल करे मेरी अस्मिता पर। न्योछावर कर दूंगी खुद को रणभूमि में, पर सीता सी अग्नि परीक्षा मैं नहीं दूंगी। मैं अपनी लड़ाई खुद लड़ूंगी। थैंक यू। ये कविता हर उस स्त्री की है जिसने न जाने कितने ही त्याग किए अपने परिवार, समाज, और फिर ना जाने क्यों उसे हमेशा किसी कसौटी पर परखा गया। वो जिम्मेदारियां निभाते निभाते अपनी पहचान, अपनी इच्छा, अपने पसंद नापसंद सब भूल गए। उसकी खुशी तुमसे जुड़ गई, और बदले में उसे क्या दिया? देवी का दर्जा, ताकि उसे आम इंसान रहने ही ना दिया जाए। और वो सब अधिकार जो मानव होने के तौर पर प्राप्त हैं, उसे आसानी से वंचित कर दिया। तुमने उसे अगर देवी जैसा दर्जा दिया भी, पर क्या देवियों जैसा सलूक किया? जरा सोचना इस पर। उसे खुलकर जीवन जीने के मामूली से अधिकार से भी वंचित रखा। हर चीज तुम्हारे द्वारा तय की गई। जिंदगी के हर फैसले तुमने लिए। अगर वह बाहर निकली भी, अपने हिसाब से जीवन जीना चाही भी, तो उसे उसकी हद दिखा दी। जब वो तुम्हारा घर संभालती रही, तो तुमने उसे उसी घर में स्वीकृति नहीं दी। उसके काम को काम नहीं समझा, उसी काम के लिए उसे नीचा भी दिखाया। लेकिन जब वो बाहर निकलकर काम करने लगी, तो पैसे कमाने लगी, तो फिर उसकी कुशलता को तुमने फिर उसी घरेलू काम से आंका। कुल मिलाकर उसे किसी भी तरीके से शांति से रहने नहीं दिया। कहने को तो बहुत कुछ है, पर मैं बस इतना कहना चाहूंगी कि काश कि तुम थोड़ा बराबरी दिखाते, थोड़ी तो साझेदारी निभाते। ये पुरुष स्त्री का भेद हटाते, कुछ इंसान ही बन जाते। अंत में मैं बस इतना कहना चाहूंगी कि इतिहास तुम्हें समझे या नहीं, पर अब तुम खुद को समझना। तुम खुद से बेवफा मत हो जाना। धन्यवाद।